इसकी कंस्ट्रक्शन इतनी फास्ट और कंस्ट्रक्शन को देखकर बहुत ही दिल खुश हुआ। 180 दिन के अंदर इंशाल्लाह ये 100% इसके बाद ये ऑपरेशनल होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज ही काफी दिनों के बाद सिटाडेल 7 की साइट पे आना हुआ। इसकी कंस्ट्रक्शन इतनी फास्ट और कंस्ट्रक्शन को देखकर बहुत ही दिल खुश हुआ। सच्ची बात है जी, इस्लामाबाद की जो सबसे प्राइम लोकेशन है वहां पे सिटाडेल 7 बना। अगर लोकेशन की बात करें तो सबसे प्राइम लोकेशन है। ये सेंटोरस जो हमारे इस्लामाबाद का सबसे बड़ा मॉल है उसकी ये बिल्कुल अपोजिट है। ये देखें सामने ये सेंटोरस मॉल की बिल्डिंग है और इसकी दूसरी साइड पे ये एलिजियम, ये सारे के सारे ऑपरेशनल है। इसके साथ बिल्कुल जुड़वा जो है ये सिटाडेल 7 है और जदीद फैसिलिटीज और एम्यूनिटीज से आरास्ता। और इसकी बैक पे ये पिम्स हॉस्पिटल जो हमारे इस्लामाबाद का सबसे बड़ा हॉस्पिटल है और इंतहाई खूबसूरत व्यूज के साथ। इसके सामने फ्रंट पे मार्गला की पहाड़ियों के व्यूज है, इस तरफ F10 और F9 पार्क जो है उसके हैं। अब देखें इसकी कंस्ट्रक्शन कितनी फास्ट हो रही है और इतना इसका फ्रंट एलिवेशन कितना खूबसूरत है। ये 180 दिन के अंदर इंशाल्लाह ये 100% इसके बाद ये ऑपरेशनल होगा। ये जो आप ग्राउंड देख रहे हैं ये इसका काम इसलिए चल रहा है कि जो कंपनीज के साथ MOU वो अपनी मर्जी के मुताबिक इसका वो करवाएंगे। फिर इसके अलावा ग्लास वर्क काम ऑलमोस्ट इसका कंप्लीट हो चुका है और इसकी पार्टीशन और फिनिशिंग तकरीबन 90-95% अल्हम्दुलिल्लाह हो चुकी है और ये अपने टाइम से पहले इंशाल्लाह डिलीवर होगा। लेकिन एक बात याद रखें, इसमें इतनी कोई लंबी चौड़ी इन्वेंट्री नहीं है, बहुत ही लिमिटेड यूनिट है। कॉर्पोरेटेड ऑफिस के भी और इसके अलावा ब्रांडेड शॉप्स के भी काफी सारे इंटरनेशनल ब्रांड के साथ इनका MOU हो चुका है। अच्छे ममालिक के जो बड़े ब्रांड है ना वो सिटाडेल 7 के अंदर आ रहे हैं। फिर इसके अलावा कॉर्पोरेटेड ऑफिस के जो मल्टीनेशनल कंपनी, काफी सारी कंपनी के साथ MOU हो चुके हैं। यकीन करें जब ये आपको हैंड ओवर हो जाएगा, ऑपरेशनल हो जाएगा, यही आपकी प्रॉपर्टी 2 से 3 गुना जरूर जब करेगी। क्यों कि लोकेशन बहुत प्राइम है और इन्होंने अपने टाइम से पहले डिलीवर किया है। तो इसलिए जो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उनके लिए बहुत ही सुनहरी मौका है। शॉप्स के अंदर या अपार्टमेंट के अंदर जब ये बन रहा था तकरीबन 1-1.5 साल पहले मैंने काफी सारे अपने दोस्तों को मैंने यूनिट बुक करवाए। उस वक्त बड़ी रीजनेबल प्राइस थी, उन्होंने 5-6 करोड़ लगाए। अब उनको 2.5-3 करोड़ का तो बेनिफिट है। इसलिए अगर आप अच्छी जगह पे अच्छे प्रोजेक्ट के अंदर अच्छे बिल्डर के साथ जुड़ते हैं तो आपकी इन्वेस्टमेंट स्टॉक नहीं होती, आपकी इन्वेस्टमेंट ग्रोथ जरूर करती है। और ये वो एरिया है जो हर रोज के हिसाब से जंप कर रहा है। इसलिए अगर आपके पास बजट है आप देर मत लगाएं। इस वक्त जो सबसे सुनहरी मौका है इन्वेस्टमेंट करने का वो सिटाडेल 7 के अंदर है। आप कॉर्पोरेटेड ऑफिस के अंदर कर लें या आप शॉप के अंदर कर लें तो इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छा रिटर्न आएगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह प्राइम ग्रुप ऑफ मार्केटिंग की टीम डे फर्स्ट से सिटाडेल 7 की ऑथराइज्ड सेल पार्टनर है। आप मेरे दिए नंबर पर राब्ता करें, इंशाल्लाह हम आपको बुकिंग प्रोसेस से लेकर डिलीवर करने तक जिम्मेदारी के साथ सर्विसेज देंगे और इंशाल्लाह हक़ाइक़ पे मबनी इंफॉर्मेशन देंगे। बाकी अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।